अपना सोनालिका है इंटरनेशनल। तो इसमें तो अपना इसमें 14 के टायर है, अपन को 16 के चाहिए ना। पर अपना वाला शेरा वाला मॉडल मिल नहीं रहा है अब। 5G टेक्नोलॉजी। ये मारुति मॉडल बता देते, इधर आ जाओ, जो पसंद आ रही है टाइगर। तो दोस्तों मारुति मॉडल पसंद आ दोस्तों इसमें भी 4 गियर है, पर हाई लो मीडियम है। लो हाई मीडियम। तो दोस्तों गियर तो बिल्कुल वैसे ही है, पर इसमें हाई लो मीडियम है। अपने में बस अपने शेरा में हाई लो है, और इधर 1 2 3 4 गियर तो बिल्कुल वैसे ही है। कंपनी ने कोई ज़्यादा सुधार किया नहीं है। आप देख सकते हैं इसकी पर दिख रहा है बहुत अच्छा। 50 HP कैटेगरी में भाई। इसमें 60 का बनवाया क्या अपने लिए? 14 में 28 के टायर में है, तो ये आपके लिए ये है DI 50 के अंदर। ये 14 के टायर में, 16 के टायर में अभी शोरूम वाले अवेलेबल नहीं करवा पा रहे हैं। 8-10 दिन बाद हो जाएगा अवेलेबल। देखते हैं क्या करते हैं। ये हाई टॉर्क निकालेगा 250 Nm और हाई पावर इंजन 200 RPM 2000 RPM। और आपको इन दोनों में एक फ़र्क मिलेगा, आपको जो सीट है इसमें डिलक्स सीट का ऑप्शन है, और इसमें आपको नॉर्मल ही मिलेगी। इसमें आपको कोई ऑप्शन नहीं है, ऑप्शनल नहीं है मतलब। तो आपको बताते हैं, अभी लेने का मन चल रहा है शिवांग भाई का। एक और टीम में एक मेंबर और लेना चाह रहे हैं, लेकिन अभी फ़िलहाल शोरूम वाले अवेलेबल नहीं करवा रहे हैं 16 के टायर में। तो हो सकता है हमको सिकंदर ही लेना पड़े। तो भाई ये खड़ा अपना शेरा वाला मॉडल सेम टू सेम। तो आपको बताएंगे इसमें कंपनी ने क्या सुधार किया है। कैनोपी फिट करवा के दे देते हैं, तो अपन ट्रैक्टर ले लेंगे। ये वाला ले लेंगे तुम्हारे लिए। वो कैनोपी फिट नहीं करवा रहे ना यार भैया। अपना शेरा वाला मॉडल ही है सेम टू सेम, बस इसमें थोड़ा हाई लो मीडियम आ गया है, और अपने शेरा में बस हाई लो है। भाई शिवांश भाई को ये वाला बस पसंद आ रहा है 45 का, लेकिन हमको चाहिए 50 में। तो लेकिन शिवांश भाई को 45 का पसंद आ रहा है 16 के टायरों में।